अगर आपको खर्राटे आते हैं तो क्या करें? अब मैं डायरेक्ट आपको उपाय बता देता हूँ। गुटखा, शराब, धूम्रपान अगर आप लेते हैं तो बंद कर दें। पेट या पेट के बल से ना सोएं, करवट लेकर के सोएं, और आप बाईं करवट लेट कर सोएं तो बहुत अच्छा है। आराम करें, योगा करें। आप व्यायाम करने से या योगा करने से आपको काफ़ी लाभ मिलेंगे। अपना वेट कंट्रोल करें और सही समय पर सोएं। अपने सोने का जो आसन है वो ठीक करें। ये आप सीधे लेटें या तिरछे बांके या कोई टूटी फूटी खाट पर अगर सोते हैं तो उससे आपको परेशानी हो सकती है। अब कुछ घरेलू उपाय बताते हैं। पुदीना यानी कि पेपरमेंट, गर्म पानी में इसको मिला करके चटनी बनाएं और उसे खाएं। आप गर्म पानी में पुदीने का काढ़ा बना करके गरारे कर सकते हैं और लहसुन वाला दूध पिएं। दूध में 1 गिलास दूध में आप 2 या 3 कली डाल करके अच्छी तरीके से पकाएं और लहसुन की कली भी खाएं और आप दूध भी पी लें। 1 गिलास पानी में 1 चम्मच दालचीनी मिलाएं और पानी को गुनगुना करके कुछ दिन तक लगातार आप पिएं तो आपके खर्राटों में आराम मिल सकता है। नाक में आप जैतून का तेल 2 या 3 बूंद डाल करके थोड़ी देर लेटे रहें, या इसकी जगह आप देसी घी की 3-4 बूंद डाल सकते हैं। और लेकिन गाय का घी भी आपको हल्की सी गुनगुना करके ही नाक में डालें। हल्दी वाला दूध पिएं। दूध में 1 गिलास दूध में आप आधा चम्मच हल्दी अच्छी तरीके से पका करके आप उसको ले सकते हैं। और आयुर्वेदिक मेडिसिन में आप अपने नाक के अंदर षडबिंदु तेल का रोज़ प्रयोग करें और नाती धोती जो क्रम है योगा में वे करें। षडबिंदु तेल के प्रयोग करने से आपको कुछ दिन में खर्राटे आने बंद हो सकते हैं। ध्यान रखें, आपका वज़न ज़्यादा नहीं होना चाहिए। आप शराब ना पिएं, आप धूम्रपान ना करें, फ्राइड चीज़ें ज़्यादा ना खाएं। अपना वज़न को ध्यान में रखें और तिरछी गर्दन करके सोने की अगर आपको आदत है तो इसको भी आप छोड़ दें। धन्यवाद, नमस्कार।